हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अम्ब्रोपिल BR सिरप के बारे में, जो कि शुगर फ्री नॉन ड्रोवसी है और कफ खांसी के लिए बहुत ही ज़बरदस्त काम करता है और पील कंपनी का है। 100 ml का आता है और इसका कंपोजिशन देखें तो हम अम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड 15 mg, टेरबुटलिन सल्फेट 2.5 mg, ब्रोमहेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड 4 mg, सिट्राजिन हाइड्रोक्लोराइड 2.5 mg, गाइफेंसिन 50 mg, ये सब मिलकर बना हुआ होता है। कलर सनसेट येलो कार्मोसाइन कलर है और एडल्ट को इसको 10 ml लेना है। और इसका प्राइस की बात करें तो 112 रुपये इसका प्राइस है। और कफ खांसी के लिए बहुत इफेक्टिव सिरप है।